नई उमंगों का पर्व है होली। गायत्री मंत्र हमारे साथ साथ। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। होली हर्षोल्लास का सर्वोपरि पर्व है। यह सारे भारत का मंगलोत्सव है और भारतीयता का शीर्षस्थ पर्व है। वसंत ऋतु का यह यौवन काल है। होली के इस काल में एक और जहां वन श्री के साथ साथ खेत खलिहान में फाल्गुन के ढलते ढलते संपूर्ण समृद्धि की आभा के साथ खिल उठते हैं, वहीं इसके उल्लास में उमड़ते अनगिनत रंगों में कई चिंतन के रंग भी शामिल हैं। चिंतन के इन रंगों में सारी इंसानी जिंदगी का अस्तित्व आ सिमटा है। इन रंगों में उल्लास के साथ विषाद, खुशी के साथ गम और हंसी के साथ रुदन का भी पुट है। विचारशील चिंतन के इन रंगों की फुहारों से बच नहीं सकते। होली हमारी संस्कृति की पुरातन यज्ञीय परंपरा से अभिन्न रूप से जुड़ी है। खेतों में लहलहाते नवान्न की बालियों को तोड़कर प्रज्वलित अग्नि में भूनने की प्रथा सदियों से चली आ रही है। इसी कारण इस पर्व का नाम होली पड़ा। होली अपनी पर्व परंपराओं में वर्ष का अंतिम पर्व है। यह अपने साथ अनेक विशेषताओं को समेटे हुए है। यह जीवन में चार पुरुषार्थों में एक काम को धर्म प्रधान रूप में उल्लास के साथ नियोजित करने की पवित्र प्रेरणा प्रदान करता है। भावनाओं को पवित्र, परिष्कृत और परिमार्जित करने का यह आध्यात्मिक पर्व है। और होली का नैसर्गिक संबंध ऋतु परिवर्तन के साथ तो है ही। होलिका दहन से नृसिंह प्रकटीकरण की पौराणिक कथा भी जुड़ी हुई है। इसी दिन आसुरी दंभ एवं आतंक के पर्याय हिरण्यकश्यप एवं उनकी बहन होलिका के विनाश तथा भक्त प्रहलाद की अटूट भक्ति, निष्ठा एवं सदाशयता की विजय का प्रसंग आता है, जो इस पुनीत पर्व को नूतन प्रेरणाओं से समृद्ध और संपन्न बनाता है। चतुर होलिका आज अपने समस्त दलबल के साथ हम सबके प्रहलाद पराक्रम के घोर अभाव में सफल है। सवाल है ज्वलंत हम में और आप से भी कि आखिर कहां खो गई वह साधना, कहां विस्मृत हुआ प्रचंड तप करने का वह परम पुरुषार्थ, जिस पर रीझ कर प्रसन्न होकर भगवान नृसिंह हम सबके अंतःकरण में अवतरित हो सके। इस प्रेरणादायी कथा का मर्म होली में हम हर साल विभिन्न रंगों से, गुलालों से घर आंगन, चौबारे, गलियारों को रंगते याद करते चले आ रहे हैं। जड़ दीवारें भीगती है, कपड़े रंगीन होते हैं, तन अनेक रंगों से रंगता है, परंतु मन नहीं भीगता। भावनाओं में पवित्रता की लहरें नहीं उमड़ती। शताब्दियां, सहस्त्राब्दियां बीत गई हमें होली मनाते। कई रंग देखे हैं हम सबने, कई गीत गाए हैं हमने, कई धुनें छेड़ी हैं, कई रंगों और कई तालों ने हमारी जिंदगी को लय दी है। वैदिक ऋचाओं की गूंज और साम गाम की मधुर ध्वनि के साथ होली मनाना प्रारंभ किया था हमने। अपने आचरण और कर्तव्य निष्ठा, प्रचंड तप और अविराम साधना से हम ही ने जिंदगी को ऐसा संवारा था कि देवता भी हमारे घर आंगन में आकर हम सबसे होली खेलते थे। देवत्व हमारी जिंदगी की परिभाषा थी। स्वर्ग हमारी सामाजिक जिंदगी का सच था। हमने हर हिरण्यकश्यप और होलिका के षड्यंत्र को पराजित कर उखाड़ा पछाड़ा था। प्रहलाद पराक्रम से भगीरथ के समान गंगा अवतरण की घटना को फिर से भगवान नृसिंह के अवतरण को विवश किया था, जिससे असुरता का वक्ष विदीर्ण हुआ। होली के गीत प्रहलाद की भक्ति की थिरकन के साथ गूंज उठे थे।
आज होली है, मनाते तो हैं, परंतु न तो इसमें पवित्रता का रंग है और न पुरुषार्थ की उमंग है, तो बस होलिका का कुचक्र और दमित वासनाओं का उद्दाम उफान। भक्ति के स्थान पर स्वार्थ और अहम की तमसा छन्न प्रवृत्ति से यह रंग और भी बदरंग हो चला है। असहनशील और असहिष्णु मन कुछ भी सुनने समझने को तैयार नहीं है। हम ही ने जब अपने अंदर भेद की दीवारें खड़ी कर दी है, तो सामाजिक समरसता और सद्भाव के सुंदर रंग कैसे बिखरेंगे। हमने जाति, धर्म, संप्रदाय एवं वर्ग में लोगों को विभाजित और विखंडित कर दिया है। आज हम पर्व के साथ जुड़ी मूल भावनाओं को ही जैसे बिसार बैठे हैं। तभी तो रंगों की सतरंगी उल्लास में छटा बिखेरने के बजाय हम एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हैं और इसकी कालिक से होली के रंग में भंग डालकर इसको अरुचि, अवसाद एवं वैर वैमनस्य पूर्ण बना रहे हैं। जो पर्व सहज ही अंतर की उल्लास उमंग भरी ऊर्जा को ऊर्ध्वगामी दिशा देने वाला पावन अवसर था, वही आज अश्लील, पाशविक एवं कुत्सित चेष्टाओं की स्वच्छंद अभिव्यक्ति का माध्यम बनने लगा है। मूल्य निष्ठा के नाम पर अब संस्कृति का नग्न नर्तन चहु ओर दृश्यमान हो रहा है। सांस्कृतिक जागरण के बजाय यह अवसर भोगवादी संस्कृति के नशे में धुत होकर आत्मविस्मरण और पत्नोन्मुख आत्मघाती वृत्तियों के पोषण का पर्व बनता जा रहा है। इसके लिए तो दैवी तत्वों को संगठित करने वाला प्रचंड पराक्रम ही करना पड़ेगा। हम सघन संवेदना और प्रचंड पराक्रम के रंगों से ऐसी होली खेलें कि नफरत की होलिका अपने ही षड्यंत्र में फंस जलकर राख हो जाए और भय आतंक को फैलाने वाले हिरण्यकश्यप की छाती खुद भय से फट जाए। इसी संकल्प से संकल्पित हों कि होली का यह मंगल पर्व हमारे जीवन में एक नई क्रांति लाए, जिसके प्रवाह में सफलता के सुनहले रंग से जीवन आच्छादित हो उठे। अनुशासन, पालन एवं उचित सामाजिक दूरी को ध्यान में रखकर होली एक नए स्वरूप के साथ मनाएं। होली में वासंती उमंगों को लेकर सृजन पर्व की तरह मनाएं। सृजनात्मक, रचनात्मक, विधेयात्मक कार्यों में अपनी रुचि बढ़ाएं। आइए सुनते हैं एक होली का बड़ा ही सुंदर प्रज्ञा गीत। सुनिए। आया मंगल पर्व यज्ञमय होली का, आया मंगल पर्व यज्ञमय होली का। करो परस्पर तिलक प्रेम की रोली का, करो परस्पर तिलक प्रेम की रोली का। करो परस्पर तिलक प्रेम की रोली का। करो परस्पर तिलक प्रेम की रोली का। होली में दुर्भाव झोंक दो, होली में दुर्भाव झोंक दो। देश द्रोह को विचार फेंक दो, देशद्रोह को विचार फेंक दो। मातृभूमि का तिलक लगाओ, मातृभूमि का तिलक लगाओ। सब पिछड़ों को गले लगाओ, सब पिछड़ों को गले लगाओ। बांटो प्रेम प्रसाद आज निज झोली का, बांटो प्रेम प्रसाद आज निज होली का। आया मंगल पर्व यज्ञमय होली का। आया मंगल पर्व यज्ञमय होली का। यज्ञ भावना सब में जागे, यज्ञ भावना सब
भेदभाव सब डर कर भागे, भेदभाव सब डर कर भागे, दुष्ट स्वार्थी पीछे जाएं, दुष्ट स्वार्थी पीछे जाए, जागृत आत्मा आगे आए, जागृत आत्मा आगे आए, उभरे नया स्वरूप अनोखी होलिका, उभरे नया स्वरूप अनोखी होलिका, आया मंगल पर्व यज्ञमय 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 होलिका। तो मित्रों, आप अभी सुन रहे थे होली के बहुत ही प्यारे से गीत। आइए मित्रों, हम और आप भी होली के रंग में रंग जाएं। इसके लिए तो दैवी तत्वों को संगठित करने वाला प्रचंड पराक्रम ही करना पड़ेगा। सघन संवेदना और महा पराक्रम का उच्चादर्श प्रस्तुत करके गीता गायक श्री कृष्ण ने होली को एक नई परिभाषा दी थी। भक्त प्रहलाद ने अपनी भक्ति और निष्ठा से जिस होली को जीवंत किया था, आज उसको फिर से सामयिक ढंग से पुनर्जीवित करना होगा। मानवीय हितों के अनुरूप होली के अर्थों में भावनाओं और विचारों के नए नए रंग भरने होंगे। तो मित्रों, आप मनाइए होली, लेकिन बहुत सोच समझकर। यह नई उमंगों का पर्व है, याद रहे।